पक्का है। ये राज्यसभा है, ये लोकसभा है। ये मेरी मेन सदन गलती जो नौकरी जो है इनका सिटिंग अरेंजमेंट सारा जो है मौका भी बनाते हैं। ओरिजिनल राज्यसभा का यहीं ओरिजिनल राज्यसभा हाँ जी। इतना बड़ा पवित्र काम आपके हाथों से हो रहा है भाई। कितना समय हो गया है? लगभग कंप्लीट कर दिया। गाड़ी समय पे चल रही है आप लोगों की? फुल हाँ। लेवल से कितना? ये लगभग 7.5 मीटर है। देखते रहिए क्या क्या कर रहे हो। हाँ, अब काम आएगा।